हाँ भाई जंगली, क्या कर रहे हैं इधर? ये इधर इसमें बैठा है। हमारे घर में एक नन्ही परी आई है। ये एक्चुअली ये भूले भटके एक्चुअली पता नहीं, ये हमारे किसी पड़ोस में घर में घुस गई। अब ये इसको किसी ने डंप किया है या गुम गई है, नो आइडिया। इसका पता लगाने की तो कोशिश कर रहे हैं, बट ये जो बाहर बैठा है ना, ये इसको मारने के लिए बैठा है। नहीं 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 मार रहा, नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी। तूने सुन लिया? तूने सुन लिया क्या? क्या हो बच्चा, कहाँ है मम्मी? कौन फेंक के गया तेरे को? नाम बता साले का, नहीं पता? तो इसका टेक केयर कर रहे हैं हमारे कॉलोनी के बच्चे, बड़े अच्छे। इसको एक एम्प्टी प्लॉट में रखा है जहाँ पे इसका टेक केयर हो रहा है। बच्चे इसके साथ खेलते रहते हैं, रात को सोती है। जो टेक केयर कर रहा है, शी left her here for 2 hours because she needed to go to doctor, and she's coming to take her back. But what a beautiful kid, है ना बच्चा? Very gorgeous you are. Where are you going? Where are you going? So I tried to introduce her to my dogs. So if you know Jerry is very comfortable with her. He's playing with her. He's very happy with her. But the other two adult dogs, Dennis and Chun Chun, are totally not okay with her. They both charged at her. है ना बच्चा? मारा ना तेरे को? सालों को मारे अपन? किधर जा रही है? किधर जा रही है? ओले बच्चा, इतनी क्यूट सी है तू। So yeah, she's there for 2 hours, है ना? फिर तू जाएगी ना, मम्मी के पास जाएगी? किसके पास जाएगी फिर तू? ऑयली बच्चा, इतनी क्यूट है तू। बेटा बाहर नहीं जाते, बाहर गंदा अंकल बैठा है टेनिस, वो मारता है बच्चों को, है ना? ओके बाय, सी यू गाइस।